तो हेलो गाइस, नमस्ते। तो कैसे आप सब? उम्मीद करते हैं आप लोग बुरे होंगे, मस्त होंगे। तो मैं भी बुरा ही हूँ। तो गाइस अभी मैं दोपहर का खाना खाने वाला हूँ। तो खाने में होगा एलिफेंट फ्रूट को मैं लोकल मछली के साथ सब्जी बनाने वाला हूँ। तो गाइस और मेरे पास रहेगा तारो ट्री, तो उसको मैं फ्राई बना के खाऊंगा। तो गाइस आप लोग वीडियो को देखने के लिए इंटरेस्टेड हो तो एंड तक बने रहिए। तो गाइस अभी चलो हम वीडियो पे मिलते हैं। तारो ट्री गाइस, तो अभी इसको फ्राई करके खाने वाले हैं। तो गाइस मैंने बना लिया है। तो ये है एलिफेंट फ्रूट, तो इसको मैंने बनाया है। और ये लोकल मछली और यहाँ पर तारो ट्री, इसको फ्राई बनाया है। तो अभी खाते हैं गाइस, तो चलो। टेस्टी है। मछली लोकल।
बढ़िया। तो गाइस वीडियो को मैं यहीं पर ही समाप्त करने वाला हूँ। तो आप लोग वीडियो को देख के अच्छा लगा है तो लाइक कमेंट और शेयर जरूर कर लेना, और चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं अगले ब्लॉग पे गाइस। तो आज के लिए बाय बाय गाइस, जय हिंद।